हेलो अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नीलू। आज मैं आपको बहुत ही टेस्टी एगलेस बिना कंडेंस मिल्क के कढ़ाई में केक बनाया है। ये रेसिपी कोई भी घर पर बना सकते हैं। स्पेशली मैंने ये रेसिपी मोइन काजी और प्रियंका कुलवाड़े के फरमाइश से बनाया है। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। प्रियंका कुलवाड़े, मैंने बिना कंडेंस मिल्क के ये रेसिपी बनाया है। आप भी जरूर इस रेसिपी को ट्राई करिए और आपके अनुभव को हमारे कमेंट्स बॉक्स में सेंड करिए। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नीलू। आज मैं आपको एगलेस केक बिना कंडेंस मिल्क की रेसिपी शेयर करने वाली हूं। इसके लिए मैंने यहाँ पे 2 चाय का कप मैदा लिया है और 1 चाय का कप चीनी को पीस के पाउडर करके रखा है और यहाँ पे मैंने आधा कप बटर लिया है। बटर के जगह आप चाहे तो 1 कप तेल भी यूज कर सकते हो। यहाँ पे मैंने दूध को अच्छे से बॉईल कर करके एकदम गाढ़ा करके छान के रखा है। ये जो दूध है वो कंडेंस मिल्क की तरह काम करता है। और 2 चुटकी बेकिंग सोडा, 1 चाय का चम्मच मैंने यहाँ पे 1 टीस्पून बेकिंग पाउडर लिया है और मिक्स करते वक्त थोड़ा थोड़ा दूध ऐड करेंगे, पूरा नहीं लगता है। कंसिस्टेंसी चेक करते हुए दूध को मिलाना है और आधा चम्मच वेनिला एसेंस का भी ज़रूरत होता है, उसे भी हम बैटर के साथ मिक्स करेंगे। ये केक जो है वो मैं प्रेशर कुकर में या ओवन में नहीं बना रही हूँ क्योंकि कढ़ाई में बना रही हूँ। सभी के पास अवेलेबल रहता है। और ये नमक है, मैंने नमक पहले भी एक केक के लिए यूज़ किया है, इसे बार बार यूज़ कर सकते हैं। इसका कलर चेंज होने से कुछ भी हमें फ़र्क नहीं आता है केक बनाने में। नमक की जगह आप रेत का भी यूज़ कर सकते हो। पहले हमें कढ़ाई को ढक्कन ढक के 10 मिनट तक हाई फ्लेम पे गरम करना है। कढ़ाई को मैंने प्री हीट करने के लिए रख दिया है। अब हम केक का प्रिपरेशन करेंगे। यहाँ पे मैंने एक बाउल लिया है, बाउल में मैंने एक स्ट्रेनर रखा है। अब 2 कप मैदा स्ट्रेनर में ले लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे 2 चुटकी बेकिंग सोडा, 1 चाय का चम्मच बेकिंग पाउडर। अब हम इसमें पाउडर्ड शुगर भी डाल देंगे। इन सभी चीज़ों को अच्छे से छान लेना है। और एक बाउल लिया है मैंने। अब हम इसमें बटर डालेंगे। बटर थोड़ा मेल्ट करके भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसे अच्छे से फेंट लेना है बटर को ताकि अच्छे से मेल्ट हो जाए। 2 मिनट तक फेंटेंगे। अब हम इसमें जो दूध को अच्छे से गाढ़ा करके रखा है उसे बटर के साथ ऐड कर लेंगे। इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें आधा चम्मच वेनिला एसेंस डालेंगे। आपको एसेंस पसंद नहीं तो उसे स्किप भी कर सकते हो। हम लोग इसमें अंडा नहीं यूज़ कर रहे हो तो इसमें कुछ स्मेल नहीं रहता है अंडे का, तो एसेंस नहीं डाले तो भी टेस्ट में कुछ फ़र्क नहीं आता है। अब हम इसे मैदे वाले मिक्सचर के साथ ऐड कर देंगे। सभी चीज़ों को इसमें मिक्स कर देना है। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेना है बिना लम्स के। अच्छे से मिक्स कर देना है। मैदा, शुगर, बटर, बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा, देखिए अच्छे से मिक्स हो गए। इसी तरह अच्छे से मिला लेना है सभी चीज़ों को। अब इसमें थोड़ा थोड़ा दूध डालते हुए बैटर बना लेना है केक का मिक्सचर को। इसी तरह मिक्स करना है। और भी दूध लगता है इसमें।
बिना लम्स के बैटर बनाना है हमें। देखिए बैटर जो है वो अच्छे से मिक्स हो गया है, इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं है। इसका पोरिंग कंसिस्टेंसी जो है वो ऐसे रहना है, आप देख सकते हैं। मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ। देखिए बैटर हमारा रेडी है। मैंने यहाँ पे केक टिन लिया है, इसे थोड़ा घी या तेल से इसे अच्छे से ग्रीस कर लेना है। चारों तरफ फैला देना है घी या ऑयल को, ताकि केक जो है वो बिना चिपके निकलने के लिए इसे लगाना ज़रूरी है। अब इसमें जो बैटर हमने पहले बना के रखा है उसे बॉल में ले लेते हैं। मैंने बैटर को केक टिन में ले लिया है, उसे एक बार हल्के से टैप करना है। हमारा कढ़ी जो है वो अच्छे से प्री हीट हो गया है, अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम इसमें केक टिन को सेट कर देंगे। ढक्कन ढक के मीडियम हाई से थोड़ा कम फ्लेम पे 5 मिनट तक पकाएंगे। 5 मिनट के बाद फ्लेम को एकदम लो कर देते हैं। लो फ्लेम पे पूरे 30 मिनट तक केक को पकाना है। पूरे 30 मिनट पकाया है मैंने, एक बार चेक कर लेते हैं। देखिए केक जो है वो अच्छे से ऊपर आ गया है। अब हम इसे एक बार चेक कर लेते हैं टूथपिक या किसी भी काड़ी की मदद से। देखिए अच्छे से पक गया है, बिल्कुल भी चिपका नहीं है। फ्लेम को ऑफ कर देंगे। मैंने बाहर निकाल दिया है, इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। ये अच्छे से ठंडा हो गया है, इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। देखिए अच्छे से आ गया है, बिल्कुल भी बिना चिपके निकल गया है ये। देखिए बहुत ही अच्छा कलर आया है इसमें। अब इसे हम बीच में से कट कर लेंगे। 2 पीसेस में डिवाइड करना है इसे। केक को मैंने 2 पीसेस में कट कर लिया है। एक बाउल लिया है, बाउल में मैंने थोड़ा शुगर लिया है। इसमें हम थोड़ा पानी डालेंगे और अच्छे से इसे शुगर को पानी में अच्छे से मेल्ट होने दे। मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। चीनी पानी में अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब ये शुगर सिरप को अब हम इसके ऊपर से स्प्रेड कर लेना है। ये खाने में बिल्कुल पेस्ट्री का टेस्ट आता है इसमें। अब हम इसके ऊपर व्हिप्ड क्रीम डालेंगे और अच्छे से स्प्रेड करेंगे। व्हिप्ड क्रीम का रेसिपी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे दिया है, एक बार चेक करिए और घर पे आप व्हिप्ड क्रीम आराम से बना सकते हो। इसे दोनों को अच्छे से स्प्रेड कर देना है व्हिप्ड क्रीम को। मैंने दोनों को अच्छे से स्प्रेड कर दिया। ये लेयर को अब इसके ऊपर ले लेते हैं। अब इसके चारों ओर व्हिप्ड क्रीम को अच्छे से स्प्रेड कर देते हैं। इसे ऐसे घुमाते हुए पूरा इवन कर लेते हैं। एडजस्ट को भी मैंने क्रीम अच्छे से लगा दिया है। देखिए मैंने पूरे व्हिप्ड क्रीम को अच्छे से स्प्रेड कर दिया है। इसमें अच्छे से आ गया है व्हिप्ड क्रीम पूरा। इसके ऊपर मैं थोड़ा चॉकलेट सिरप डालती हूँ। हर्शीज का चॉकलेट सिरप अवेलेबल है, तो इसे ऐसा स्प्रेड कर लेते हैं। चॉकलेट सिरप को मैंने ऐसा zigzag लाइंस में स्प्रेड करके रखा है। अब हम इसके ऊपर थोड़ा एडजस्ट में फ्लावर टाइप में कुछ बना देते हैं।
क्रीम को ऐसे एडजस्ट में लगा दिया। अब इसके ऊपर चेरी रखेंगे। इस तरह बीच बीच में चेरीज को प्रेस कर देते हैं। देखिए मैंने चेरीज को ऐसे एडजस्ट में अरेंज किया है। हमारा एगलेस केक बनके तैयार है। मैंने केक को कढ़ाई में भी बनाया है। आप भी ज़रूर इस केक को ट्राई करिए। अगर आपको मेरा रेसिपी अच्छा लगे तो लाइक का बटन प्रेस कीजिए। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। If you like my recipe, hit the like button, send your comments, share with your friends. Don't forget to subscribe. Thank you for watching. Bye.